अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हमारा पहला काम था कंक्रीट पंप की रिपेयरिंग करना, जो काफ़ी टाइम बंद रहने से इसकी बैटरियाँ डाउन हो गई थी। हमने बैटरियाँ वगैरह चार्जिंग की और फिर से अच्छे से चला के चेक वगैरह किया। फैसल भाई माशाल्लाह हर एक मशीनरी के मास्टर हैं। ये वो पंप है जो ऊंची ऊंची बिल्डिंगों के ऊपर कंक्रीट पहुंचाता है। टीएम के साथ इसके पे डाली जाती हैं कंक्रीट और फिर ये पाइपों के ज़रिए होते होते चाहे 20-25 मंजिल या 50 मंजिला बिल्डिंग हो तो उसकी छत तक पहुंचा देता है जी। उसके बाद अगला हमारा काम था बैटरी का टर्मिनल बनाना, जो कि टीएम की बैटरियां हैं। बैटरियां रिपेयरिंग करके हमने टीएम में लगा दी और इसे स्टार्ट कर दिया। ये है इसका फाइनल व्यू। फिर हमने इसे स्टार्ट किया और घुमाने के लिए निकल गए ताकि इसकी रनिंग हो जाए अच्छे से। फिर 2 दिन बाद काम भी शुरू करना था, इसलिए इसको काफ़ी देर घुमाने के बाद दोबारा हम पहुंचे वर्कशॉप पे। इसका थोड़ा सा मसला बन गया था और इसे रिपेयरिंग में लगे। मैं औजार उठा के जा रहा हूं भाई फैसल के पास। इसे सेट वगैरह करके फाइनली इसे इसकी जगह पे ला के खड़ा किया। आज की वीडियो इधर ही होती है ख़त्म। ओके, अल्लाह हाफिज़, अपना ख्याल रखें।